ईवरली आबू रोड में बना रखा है इसको। मौसम के वजह से यहाँ थोड़ा गर्म रहता है तो बॉयलर गर्मी के हिसाब से ये बर्ड थोड़ा ज़्यादा अडेप्ट करता है। इसको हमने लगभग 2.5 पौने 3 साल होने लग गए इसको। 17 एक बैच मैंने इसमें से निकाले हैं। ब्रीड्स बताना चाहूँगा आपको। अभी लेटेस्ट हमने AP95 डाला हुआ है जो अभी रेगुलर राजस्थान में चल रहा है। ये ब्रीड जल्दी वजन लेता है और वही इसकी खासियत, इम्यूनिटी इसकी थोड़ी ज़्यादा है, मरण जो है इसका कम रहता है। 1000 पक्षी के ऊपर हमारा 40 एक का मोर्टेलिटी था इस पर। बाकी ठीक है, वजन भी जल्दी ले लेता है, 2 किलो एवरेज है, 36-37 दिन में वजन ले लेता है 40 दिन से पहले। ये मैंने बनाया था शेड, 130x40 का शेड है। उसके अंदर मैं लगभग 3,500-4,000 पक्षी डाल देता हूँ सर्दी में, और गर्मी में थोड़ा क्वांटिटी कम रहती है इनकी। बर्तन देखा जाए तो 3,000 में 60 बर्तन पानी के, और वही उसी का ही दाने का हिसाब रहता है। फीड हम नॉर्मली गुजरात से ही लेते हैं, और मतलब रेडीमेड फीड लेते हैं हम, कॉन्सेंट्रेट वगैरह मिलाते नहीं है। तो रेडीमेड में वही खर्चा आ जाता है, तो कॉन्सेंट्रेट में आता है तो वही प्रीफर करते हैं। वही अपने 1490 का फिनिशर है। बाकी उसके ऊपर के रेट्स हैं आपके प्री स्टार्टर 50 किलो। अभी देखा जाए, अभी का अगर रेट देखा जाए तो अभी के हिसाब से 75 रुपीज़ आ रहा है। टोटल देखा जाए शुरू से ले तक, फर्स्ट डे से ले तक आज दिन तक, जब तक ये बिकेगा 75 रुपीज़ का खर्चा है इसमें एक बर्ड पे। तो जो मंडी आती है वो लगभग हमको 80 रुपये से ऊपर मिलती है, तो फिर सही रहता है। बर्ड्स लाते हैं शुरू में, तो हम लोग शुरू में जैसे बर्ड्स लाते हैं, जैसे हैचरी से आता है, तो मैरेक्स का टीका तो वो हैचरी वाले ही लगा के देते हैं। फिर 3-4 दिन पालते हैं, 3-4 दिन हम एंटीबायोटिक प्रोटीन वगैरह देते हैं इनको। फिर आपके 7वें दिन पे रानी खेत यानी कि लसोटा वो लगाते हैं अपने नॉर्मल पानी में। उसके बाद 14वें दिन पे लगाते हैं गम्बोरो। और अगर आपको जैसे कुछ लग रहा है, कुछ बीमारी के लक्षण वगैरह लग रहे हैं, तो 22वें दिन पे भी गम्बोरो लगा देते हैं। बाकी तो नॉर्मल लिवर टॉनिक वगैरह चलता है। लिवर टॉनिक 15वें दिन से चालू करते हैं और 3-3 दिन के गैप पे दे देते हैं, 25वें दिन तक चलता है। फिर देखते हैं कि वजन कैसा ले रहा पक्षी, क्या है रिजल्ट उसका, उसके हिसाब से चलाते हैं। शुरू में पहले दिन में आता है तो गुड़ का पानी और सोडा देते हैं, जिससे सोडा से इनका पेट साफ हो जाता है, और बाकी गुड़ के पानी से थोड़ी एनर्जी आ जाती है। जो ट्रांसपोर्ट में इनको स्ट्रेस वगैरह आता है वो ठीक रहता है। और अगर उसके साथ गाउट दे दो तो गाउटीज दे दो तो गाउट की बीमारी नहीं आती। वो ज़्यादा ज़रूरी है सर्दी में, कि गर्मी में इतना रहता नहीं है। गर्मी में पक्षी आराम से बड़ा हो जाता है। वही 30 दिन के बाद मेन ध्यान रखना पड़ता है इनका, क्योंकि ये गर्मी में फिर ज़्यादा गर्मी सहन नहीं करते। 3 लाख का दाना, और ऊपर से बच्चे का रेट, जैसे